दोस्तों, ये मैंने अमेज़ॉन से ब्लूटूथ मॉडल ऑर्डर किया था। मेरा बोट का स्पीकर है बोट 1000। इसके जो मदरबोर्ड थे वो जल गए थे, पूरे फूक गए थे वॉल्यूम हाई पे चल रहे वजह से। ये इसमें एक नकली वाला लगाया था, इससे काम चलता था मगर सिंगल स्पीकर का था ये, तो सिंगल स्पीकर चलते हैं। इनको ऑन करके मैं दिखाता हूँ, शायद बैटरी डाउन है इसके। Welcome to Bit Music World. सिंगल The Bluetooth device is ready to connect. अब मैं ये बुलाया हूँ, Bluetooth इसकी mode अनबॉक्सिंग करता हूँ। connected. वो ये खोला है, इसमें कुछ थैंक यू फॉर योर ऑर्डर, और इसमें यहाँ पे पूरे ब्लूटूथ मॉडल हैं जो इसमें मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे मैं सेट करूँगा। यहाँ पे चलो खोल के देख लेता हूँ किस टाइप का मॉडल है। ये देखो दोस्तों, ये 200-250 के आसपास के कुछ आए थे, इसमें बिल बने होंगे 238 रुपये में। इसमें देखो 5 वोल्ट के डीसी से ये चलेगा। ज़्यादा कुछ इलेक्ट्रॉनिक के बारे में मुझे नॉलेज नहीं है। इसमें देखो इतना सुंदर सा एक रिमोट दिया है इसमें, ठीक 5 वोल्ट के डीसी वोल्ट से चलेगा ये। इसमें देखो वायर भी दिए हैं 3, 2 स्पीकर के लिए और एक बैटरी के लिए। ये रहा आपका ब्लूटूथ मॉडल। इसके बारे में मुझे बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं है सब के बारे में, बस देख लो बस। इसमें देखो AUX मॉडल भी है, चार्जिंग का भी केबल है, सब कुछ है, ऑन ऑफ भी है, रिमोट भी है, इसलिए महंगा है। नहीं तो इससे पहले 140 या 100 रुपये में आ जाते हैं। इसमें देखो 2 IC लगे हैं स्पीकर के लिए। चेक कर लेते हैं कैसा चलता है। ये 14 वाट के हैं या फिर 14 अलग अलग हैं स्पीकर, इसके बारे में मुझे भी नॉलेज नहीं है। चलो ठीक है, ये देखो किट है, इसको मैं यहाँ पे सेट करूँगा। देखो इसमें देखो रेड वाला है ना स्पीकर, बैटरी, 2 स्पीकर, जो कि मेरे पास ऑलरेडी सारे वायर हैं, इसकी वायर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखो ये रहा बैटरी, ये 2 स्पीकर, मैं उसमें लगा के सेट करूँगा। एक बार सेट करके मैं चेक करता हूँ इसकी आवाज़ कैसी है, क्योंकि वो ये शायद 5-5 वाट के 2 स्पीकर चलाते हैं सर, 5-5 वाट के। ठीक है, मैं चेक करता हूँ लगा के। सबसे ज़रूरी चीज़ मैं आपको बता दूँ, देखो इसमें बैटरी प्लस और माइनस दिख रहा है, ठीक ध्यान से देखना। ये रेड वाला जो है वायर प्लस है और माइनस है, बट इसका जो सर्किट है, इसके जो आगे जो यहाँ पे कैप है उल्टा है इसमें। तो कभी ये सोच के मत लगा देना कि सीधा है तो इससे ऐसे ही लगेगा। प्लस और माइनस चेक कर लेना, तो लगाते ही सारे ख़त्म हो जाएंगे इसके, ठीक। इसे ये उल्टा ही लगेगा, इसमें प्लस इधर आएगा, माइनस उधर जाएगा। तो इसका जो कैप है ना उसे चेंज कर दिया, ताकि ये जो बैटरी है इसमें अच्छे से फिट हो जाए। इसको बस निकालना है और उल्टा करके सेट कर देना है, ठीक। क्योंकि मैं अभी आगे चल के जब मैं प्ले करूँगा तो आपको लगेगा कि वायर तो ऐसे ही लगा है, उसमें कन्फ्यूज़न ना हो, ठीक। प्लस रेड रहेगा, माइनस ब्लैक रहेगा। अब देखो इसमें बैटरी कनेक्ट हो गई, ये दोनों स्पीकर कनेक्ट हो गए। अब इसे ऑन करने की बारी है। इसको मैं एक बार ऑन करके चेक करता हूँ कि ये सही है या ख़राब है। लाइटें जल रही हैं, ये ऑन हो गया, ठीक। चलते हैं अब इसकी साउंड की क्वालिटी चेक कर लेते हैं कि इस बोर्ड से साउंड कैसी इसकी आ रही है आवाज़। क्योंकि जैसे इसमें बोर्ड का जो मदरबोर्ड था उससे उसकी बेस हैवी थी इसकी, इस स्पीकर की। एक बार इससे चेक कर लेते हैं। तेरे आगे पीछे डोल रहे हैं, बोले जो करे खाली हवा में नहीं बोलते हैं, नाम पे तेरे बीतियों को लगी बोतलें, मान की नहीं जाती पेंडुलम, तू है फिल्म, दिलों के तार छेड़े, ये रे दम मारू, दम पे दम मेरी, तू चिलम, कमर तेरी पेंडुलम। देखो भाई मैं इसमें सेट कर दिया हूँ, उसकी दीवानियत में वो खुद पर को उसकी तबाह जो कर लेता है, रियल वॉइस है ना वो अच्छी नहीं आ रही है। वॉल्यूम फुल करने में फटने लग रही है इसकी आवाज़, तूने आज तक सिर्फ एक औरत की क्लियरिटी नहीं आ रही है आवाज़।